देखो बच्चों, यहाँ तो एक खतरनाक सांप बैठा हुआ है। देखो देखो बच्चों, इस खतरनाक सांप ने मॉन्स्टर ट्रैक्टर को तोड़कर यहाँ खड्डे में डाल रखा है। चलो चलो बच्चों, हम इस खतरनाक सांप की पूंछ पकड़े इसको दूर फेंक देते हैं। चलो चलो सांप, भागो यहाँ से, चलो भागो। देखो बच्चों, हमने तो उस खतरनाक सांप को दूर फेंक दिया। चलो बच्चों, अब हम इस मॉन्स्टर ट्रैक्टर को खड्डे से बाहर निकालते हैं। चलो चलो बच्चों, अब हम मॉन्स्टर ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग करके मॉन्स्टर ट्रैक्टर को रेडी करते हैं बच्चों। देखो बच्चों, हमने तो मॉन्स्टर ट्रैक्टर के टायर की फिटिंग कर दी। देखो बच्चों, मॉन्स्टर ट्रैक्टर रेडी हो गया। चलो चलो बच्चों, अब हम मॉन्स्टर ट्रैक्टर को लेकर चलते हैं। बाय बच्चों।